जो कि ये संध्या होने से पहले ऐसे हो जाते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं, इसलिए वहाँ से बहुत सारे बाढ़ रहते हैं और बाढ़ के वजह और पहाड़ के वजह से पहले बाढ़ आ जाते हैं। आपने क्या देखा ये बाढ़? हाँ, देख ले ना, ऊपर थोड़े से ये देखो हमारे छोटे छोटे बाल जो कि हर दिन संख्या से आता है। लाइक और सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू।